हेलो दोस्तों, आज रेनफॉल हुई काफ़ी। जो है हल्की हल्की रेनफॉल है, ये विंटर की रेनफॉल है। मिकी बिल्ला देखो हमारा प्यारा, रात को आज हमने आग जलाई हुई है, इसके पास ही बैठा हुआ है। ये इसकी फेवरेट पोजीशन है और ये इस पोजीशन से बड़ा लगाव रखता है। आज इसने अपना दूध पी लिया और उसके बाद ये और अंदर घर में घुस के मम्मी का भी जो है चाय का दूध रखा था वो पी गया है और आज फिर एंजॉय कर रहा है, क्योंकि इसने डबल डोज में आज दूध को मार लिया है। और मिकी बिल्ला आंखें लिए बैठा है, तेज तर्रार है, चूहों को देख रहा है, एंजॉय कर रहा है।